हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कॉल पर बात करते समय जब स्पीकर ऑन करते हैं तो आवाज़ नहीं जाता है तो कैसे इसे सही करेंगे। तो देखिए, इसे सही करने के लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे, तो इसी सेटिंग्स में आना है और अब नीचे आकर डायलर ऐप को खोजना है जिस ऐप से कॉल करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर फ़ोन नाम से है तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अब अगर इस फ़ोन ऐप को ढूंढने में कोई प्रॉब्लम होगी तो सबसे ऊपर सर्च का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके लिखेंगे फ़ोन, तो देखिए फ़ोन ऐप आ जाएगा। तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। फिर यहाँ पर स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। तो ऐसा करने से कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। और अब आ जाना है बैक होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। तो जैसे ही फ़ोन स्विच ऑन होगा तो फ़ोन में नेटवर्क आ जाएगा। फिर आप कॉल पर बात करेंगे और स्पीकर को ऑन करेंगे तो आपकी आवाज़ जाएगी। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में ठीक कर सकते हैं। कभी कभी नेटवर्क में कोई इशू रहता है तो ऐसा होता है, तो ये सब आपका ठीक हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।